अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वक्त मैं मौजूद हूँ अबूजा में, द कैपिटल ऑफ नाइजीरिया। और आज जो है 15वां रमज़ान है। बस सुबह सैरी के बाद नींद मुश्किल होता है, तो सोचा कि चलो यार थोड़ी सैर कर लेते हैं, मॉर्निंग वॉक। और मैं अभी आया हूँ जाबी लेक पार्क है ये, मिड ऑफ अबूजा के अंदर। आसमान पर इस वक्त बादल छाए हुए हैं। मैं आपको मंज़र दिखाता हूँ। यहाँ पर ये सामने लेक है। ये जो आपको नज़र आ रहे हैं ना बिल्डिंग्स, आज से चंद साल पहले ये सारा जंगल था उस साइड पर, और अब जो है यहाँ पर सारी की सारी बिल्डिंग्स बन। मौसम अब आलूद है और कुछ ही दिनों में यहाँ पर बारिशों का बाकायदा सिलसिले का आगाज़ होने लगा है। आज यहाँ पर पब्लिक हॉलिडे है, दिन है जुम्मे का, क्योंकि ईस्टर की हॉलीडेज़ चल रही हैं। तो लोग जो है ना नॉर्मली हॉलीडेज़ के दौरान यहाँ पर स्पेशली संडे सैटरडे को जो है ना यहाँ पर आना शुरू करते हैं और काफ़ी टाइम इस पार्क में मॉर्निंग वॉक करते हुए गुजारते हैं। Our friend Moto, the conquer the motor, the town. They change the tire, they change the engine, they do everything. The motor is new one. The guy costed the motor 3 million.
You know,